दोस्तों, ये ठेकेदार मोटर का तार काट रहा होता है, तभी पीछे से ये हरामी लड़का लाइट बोर्ड में पानी डाल देता है और वहां से भाग जाता है। फिर जब ये ठेकेदार बोर्ड में तार डालने लगता है, तभी ये आदमी आकर उसे रोक कर कहता है, अरे साहब, साइड में आकर मेरी बात सुनो। तब ये ठेकेदार उसके साथ चला जाता है। फिर ये लड़का आकर मोटर का तार लगाने लगता है, तभी ये लड़का आकर उसे रोक कर कहता है, अबे ये तार मत लगा, अगर तूने ये तार लगा दिया तो रोंगटे के साथ साथ तेरे बाल भी खड़े हो जाएंगे। तब ये लड़का कहता है, यार मसाले में पानी नहीं है, वो मिस्त्री मसाला मांग रहा है। तब ये लड़का तो उसे अपने साथ ले जाता है। इधर ये ठेकेदार कहता है, अरे जल्दी बता क्या काम है। तब ये आदमी कहता है, यार मेरी बीड़ी का बंडल खत्म हो गया है, 50 रुपए देना। तब ये ठेकेदार कहता है, साले बीड़ी के बंडल के लिए मुझे मेरे काम से उठा के ले आया। तब ये आदमी उसे पकड़ के कहता है, यार मेरा नशा टूट रहा है, प्लीज 50 रुपए दे दे, मैं वापस कर दूंगा। तब ये ठेकेदार उसे 50 रुपए दे देता है। इधर ये लड़का कहता है, मैंने उस बोर्ड में पानी डाला है। तब ये लड़का कहता है, यार तूने ऐसा क्यों किया। लेकिन अब जो इस लड़के ने बताया, उससे पहले श्याम बाबा का नाम लेकर वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय श्री श्याम जरूर से लिखना। तब ये लड़का कहता है, उस ठेकेदार ने मेरे भाई की बेइज्जती की थी, इसलिए मैंने ऐसा